अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। तो फाइनली मैंने सोचा आज मैं भी अपना आउटफिट ऑफ द डे दिखा दूँ। मैं प्यार से तैयार हो गई थी क्योंकि आज हमारी दोस्तों का जो इरादा था वो ये था कि हम लोग सारे बाहर जाएंगे आफ्टर ईद। हम कहीं पे घूमने के साथ नहीं गए, तो हमने सोचा था कि आज हमारी हाफ डे क्लासेस है तो हम उसके बाद बाहर चले जाएंगे। दैन मैं ब्रिज पर खड़े होकर पॉइंट का वेट की थी क्योंकि नीचे खड़े होना बहुत रिस्की होता है। डेट टाइम मेरे साथ 2 बार स्टैंडिंग का सीन हो चुका है। खैर फाइनली पॉइंट आ गया था। काफ़ी देर इंतजार करने के बाद पॉइंट काफ़ी लेट आया और इतनी कोई शदीद की गर्मी थी। मेरा आधा मेकअप धुल गया था। खैर मैंने इतना मेकअप नहीं किया था क्योंकि मैंने सोचा हुआ था कि मैं यूनिवर्सिटी जाके दोबारा से तैयार होंगी। खैर यूनिवर्सिटी आ गया और मैंने सुकून का सांस लेके चलो जाके पंखे के नीचे बैठेंगे। और फाइनली मेरी ये ख्वाहिश पूरी हो गई और हम चलते अपनी फैकल्टी पहुंच गए। तो मैं सोचा फैकल्टी का एक प्यारा सा व्यू लेके दिखाऊँ। हमारी फैकल्टी भी न्यू बनी है मेन कैंपस में। खैर फिर ये हमारी जो थी एनालिसिस की क्लास जो बहुत ही बोरिंग थी, लेकिन कुछ समझ आ गया था। खैर उसके बाद डिस्पेंसिंग लैब की हमारी क्लास थी जो कि बहुत ही अमेजिंग थी, बहुत मज़ा आया। डॉक्टर जैसी फीलिंग आ रही थी यार कसम से। फिर तैयार हो गए, मैं भी तैयार हुई, मेरी दोस्तें भी तैयार हुई साथ साथ। और मैंने हेयर्स वगैरह अपने दोबारा से बनाई क्योंकि यार गर्मी ने तो बुरा हाल बेड़ा गर्क करके रखा हुआ था हमारा। और पंखे भी इतने स्लो चल रहे थे, ऐसा लगा था गर्म हवा फेंक रहे हैं। खैर फिर हम जो है अपना पॉइंट की तरफ जा रहे थे। उनके हमें शॉर्ट पॉइंट से जाना था, तो मैंने सोचा कि प्यार से यूनिवर्सिटी का आप लोगों को व्यू ही मैं दिखा दूँ क्योंकि हमारी यूनिवर्सिटी बहुत खूबसूरत लगती है दोपहर के टाइम में जब उसके ऊपर धूप पड़ी होती है। लेकिन शॉर्ट पॉइंट नहीं चला अनफॉर्चुनेटली, और मेरी दोस्त ने मेरी ख्वारी करवाई जिसकी वजह से मुझे गुस्सा आया था। इतना मुझे चल के जाना पड़ा। ये लोग यहाँ पे अपनी फ़ोटोज़ ले रहे थे खड़े होकर, बहुत ही बेशर्मी की इंतहा। खैर हमने इतनी देर इंतजार करने में हमें टैक्सी मिल गई और टैक्सी में हम कैसे बैठ के गए। मतलब यार हमें पता है कि जगह नहीं है, लेकिन उनके लिए 6 बंदे बिठाने के बाद भी जगह बाकी है। मतलब आगे 4 लोग बैठे थे, पीछे 4 लोग बैठे थे, मतलब कितने लोग बिठाएंगे मुझे तो समझ ही नहीं लगती है कि बस रहे तो पूरी दुनिया को एक ही टैक्सी में बिठा दो। उसके बाद हमने चिंगजी करी। चिंगजी क्योंकि ऑब्वियसली बात है आधा रास्ता वो था, फिर आधा रास्ता अलग करना था। फिर हम जो है चिंगजी करने के बाद हमने अपनी फाइनल डेस्टिनेशन एट दैट टाइम डिसाइड नहीं की थी। हमने कहा था वहीं से डिसाइड किया 5 स्टार पे आने में। मैंने डिसाइड किया कि हम पहले बर्गर क्लॉक जाएंगे। दैन हम जो है बर्गर क्लॉक पे आए। बर्गर क्लॉक का एम्बियंस फॉर फोटोज़ बहुत अच्छा है और वहाँ का टेस्ट भी बहुत अच्छा है। सीरियसली स्पीकिंग मतलब इतना ही कोई लजीज, और एम्बियंस का तो मत ही पूछो। पिक्चर्स में मतलब मेरे मोबाइल में पूरी 140 पिक्चर्स मौजूद है सबकी। मेरी तो अलग ही मतलब कोई 200 तक के करीब पिक्चर्स मौजूद है। खैर फिर हम शश के बारे थे ऊपर जा रहे थे। अब भाई अब आए हैं तो पिक्चर्स और वीडियोस नहीं बनाएंगे क्या भाई, वो तो ज़रूरी है ना, ऐसी सी बात है। खैर हम ऊपर गए, हम जाके अपने डाइनिंग के हम बैठे सुकून से। दैट हमारा ऑर्डर आया और ऑर्डर वॉज सो डिलीशियस। द लोडेड फ्राइज, बर्गर्स एंड पेरी पेरी बाइट्स, रियली डिलीशियस यार। भाई पैसा वसूल था, लिटरली पैसा वसूल था। फिर हमने चश्के मारे। इन बहन को पता ही नहीं था, ये अपने अबाया सेट कर रही थी और मैंने वीडियो बना ली। फिर हम वहाँ से निकल गए क्योंकि हमें जाना था हॉट एंड स्पाइसी। बट वहाँ जब हम गए तो वहाँ पे जो था जो अच्छा खैर ये मैं चश्के मारते हुए जा रही थी, लेकिन वहाँ का जो था एम्बियंस थोड़ा अजीब से लगा हमें। तो हम आ गए मज़ेदार जो फास्ट फूड रेस्टोरेंट है वहाँ पे आए हम। और यहाँ पे तो आपके पैसे भी वसूल हैं। क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों बेहतरीन मिलती है, चाहे वो फास्ट फूड हो, चाइनीज़ हो या फिर देसी खाना ही क्यों ना हो। लेकिन हमने खैर चाइनीज़ मंगवाया था क्योंकि हमारा खाने का कोई मूड था, बर्गर ऑलरेडी खा चुके थे। और फिर हमने जो है यहाँ पे चाइनीज़ ऑर्डर किया था। हमने मलाई बोटी ऑर्डर की थी और हमने क्या ऑर्डर किया था मंचूरियन और आकर नूडल्स ऑर्डर किए थे और आइसक्रीम हमने ऑर्डर खाई थी। खैर मैं चश्के मार रही थी, मैंने कहा यार कुछ भी अमीरों वाले चश्के अपने दिखाए जाए, गॉगल्स वॉगल्स रख के अब भी दिखाए। भाई अब भी आते हैं अच्छी जगह खाना खाने। लेकिन खैर हमारा ऑर्डर आ गया था अंडर क्वांटिटी आप खुद देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त और बेहतरीन है। लाइक हम 4 लोग थे, हम चारों ने बहुत मज़े से पेट भर के खाया। एंड आइसक्रीम वॉज ऑल्सो डिलीशियस, गुड टेस्ट एंड चॉकलेट इज़ माई फेवरेट। फिर खैर हम अपने घर के लिए रवाना हो गए। इसके भाई आ गया कोई, हम लोग अपने सिंचिंग पे चले गए और फाइनली हम अपने घर आ गए। तो इस वीडियो की एंडिंग में अपनी खूबसूरत सी पिक्चर्स दिखा के करूँगी। अल्लाह हाफ़िज़। En esta noche la vida es completa.